तो स्क्रीन के लिए I cannot hear you. Is the screen clear? Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وكتابك. ربنا زدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. So there are so many things to be done today. Let's be quick. In the last class में हम एक जुमला लिए थे, उसको तरतीब खत्म कर दिए थे. زیدن فی دخلہ دارن یا جو بھی اس کی ترتیب بدل دیتے. اور پھر یہ کوئی جملہ نہیں ہے, یہ بھی ہم دیکھے تھے. اس کے لیے ایک ترتیب کی ضرورت تھی. پھر اس کو ترتیب آپ نے خود دیا تھا کہ دخلہ زیدن فی داری. پھر اس کے دوسرا کام ہم یہ کیے تھے کہ اس کی صرفی انالیسس کیا تھا. ایک ایک کلمہ کو لے کے اس پہ ہم بات کیے تھے کہ دخلہ کیا ہے, فعل ہے, کس قسم کا فعل ہے. فعل کے کئی قسم ہوتے ہیں, ماضی ہے, مضارع ہے, اور پھر ثلاثی مجرد ہے. اس کے بارے میں فعل ہے یہاں پر تو تفصیل لکھی ہوئی ہے, ثلاثی مجرد ہے, ماضی ہے, پھر معروف ہے, لازم ہے. یہ ساری چیزیں ہم اس پہ غور کرے تھے. پھر زیدن کے بارے میں اسم ہے تو کس قسم کا اسم ہے. اسم کے بھی کئی قسم ہوتے ہیں. ایک بنیادی قسم ہوتی ہے, ایک اس کی تعداد کے لحاظ سے ہوتی ہے, ایک جنڈر کے لحاظ سے ہوتی ہے, اور پھر اور بھی قسمیں جو ہیں آپ سب کو معلوم ہے. پھر فی کیا ہے اس کے بارے میں بھی ہم لکھے تھے. یہ پھر دار کیا ہے, یہ کام ہم صرفی انالیسس کیے تھے. اس کے بعد ہم جملے پہ آئے تھے, اور یہی ہمارا مین مقصد ہے. ہماری کلاسز جو چل رہی ہیں وہ جو ہم تفسیر کے ساتھ گرامیٹیکل انالیسس کرتے ہیں. میری اہم خواہش یہ ہے کہ ہر کوئی اس میں کچھ سیکھ لے. للہ للہ اللہ کے لیے کچھ نہ کچھ سیکھ لے. اس کے بغیر قرآن پڑھنا سمجھنا تقریباً بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے. اسی لیے ہم اتنی کوشش کر رہے تھے. تو دو کلاسز ہیں جس میں ہم جملے کے بارے میں اور مزید معلومات کریں گے. تو پھر اس کے بعد یہاں اس دن ہم جملہ کیا ہے اس میں مبتدا اور خبر اس کے بارے میں کرے تھے. ہم ایک آدھ مثال بھی لیے تھے, قام زیدن. اس کے اندر دو باتیں بتایا تھا ہمیں کہ ایک ایسا جملہ ہے جس میں ایک مسند لئی ہے. یہ ٹرمینالوجی میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے,
अंग्रेजी थोड़ी बहुत अगर आती है या बहुत अच्छी आती है तो अंग्रेजी में भी कोई भी असर्टिव सेंटेंस होगा, कोई बयानिया जुमला होगा, उर्दू में होगा तो उसमें कोई इस्म का जिक्र होगा और उसके बाद उस इस्म के बारे में खबर दी जाएगी। तो ये कामा जैदुन में एक इस्म है जिसके बारे में खबर दी जा रही है। क्या है वो इस्म? अफसर क्या है वो इस्म? जैदुन, जैदुन है। इसको क्या कहेंगे हम? इसको क्या कहेंगे? इस्म कहेंगे, वो तो अपनी जगह है, वो सरफी एनालिसिस होगी। अब हम जुमले की एनालिसिस कर रहे हैं तो उसमें पहले, सबसे पहले जैदुन का क्या मुकाम है? सब्जेक्ट है ना, उसके बारे में खबर दी जा रही है जी, है ना, सब्जेक्ट है। सब्जेक्ट को अरबी में क्या बोलेंगे? वो एक छोटा सा लफ्ज है, दुनिया सारी याद रखते हो, स्पीच थेरेपिस्ट के सारे टर्मिनोलॉजी याद रखते हो, डॉक्टर के टर्मिनोलॉजी याद रखते हो, एक छोटा सा लफ्ज क्या बोलेंगे इसको? मसनद इसमें नहीं बोले, बीच में बोलने की आदत बहुत खराब है, इट्स वेरी बैड। जिससे पूछो उसी वही बोलेगा, मसनद इले ही बोले। दैट मीन्स वो इस्म जिसके बारे में खबर दी जा रही है, वो इस्म जिसके बारे में खबर दी जा रही है उसको सब्जेक्ट कहते हैं अंग्रेजी में, और फिर उर्दू में भी उसे इस्म ही कहते हैं जिसके बारे में। बेशुमार जुमले हम रोज जो कहते हैं, कोई एक सब्जेक्ट होता है वो असर्टिव सेंटेंस में होता है, बयानिया जुमला जिसमें किसी का हाल बयान किया जाता है। तो ऐसा जुमला जो फेल से शुरू हो रहा है इसको क्या कहते हैं? अभी और हम तफसील में जाएंगे। उसी को हम एक दूसरे तरीके से भी कहते हैं, जैदुन कायम, जैदुन कायम। इसमें अब बोलिए ममता, जैदुन कायमन में मसनद क्या है? मसनद इलैही क्या है? मसनद मैंने खबर जी, खबर मैंने प्रेडिकेट, प्रेडिकेट मैंने जो हम इस्म के बारे में कहते हैं। दो छोटे लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं हम, एक तो मेन वर्ड मसनद है, मसनद के कोई और माने नहीं है। मसनद वो घर में शादियों में बिछाते हैं, सो मसनद नहीं बताऊं मैं। मसनद के सिर्फ लफ्जी माने ये हैं कि द स्टेटमेंट दैट डिस्क्राइब्स ए नाउन, मसनद के माने द स्टेटमेंट दैट डिस्क्राइब्स ए नाउन, किसी नाउन की बारे में जो इत्तला देते हैं उसको, उसी को खबर भी कहते हैं। वो खाफ वाली खबर नहीं, खै वाली खबर। खाफ वाली खबर वो अगर बोले तो फिर उसके कोई चीज सीखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। खबर, इत्तला, इंफॉर्मेशन, और कौन सी जबान बोलूं, दूसरी जबानें और बहुत सी नहीं आती मेरे को, चलिए तो उसको हम बोलेंगे मसनद। और जिस इस्म की खबर दे रहे हैं उसको क्या बोलेंगे मुमताज? मसनद इलैह। और जिस जो खबर हम दे रहे हैं उसको क्या बोलेंगे? मसनद बोलेंगे। चलिए अब ये खामा जैदुन में मसनद इलैह क्या है, मसनद क्या है? खामा जैदुन में खामा मसनद है और जैदुन इस मसनद इलैह है। वेरी गुड। यानी ये एक जुमला है, उसकी वजह से मसनद इलैह बाद में आया, मसनद यहाँ आ गया, ठीक है। और फिर दानिश रहमान दो जमाने के बाद मेरे को घटे हैं, जब भी ज्यादा सवाल करता हूँ तो फिर आठ दिन गायब, कई दिन गायब हो जाते हैं, परेशान होकर बेचारे दानिश। जैदुन कायमुन जी सर, इसमें जैदुन मसनद अलैह है और कायमुन जो है वो मसनद होगा।
जरा दो चार लोग जो बिल्कुल कभी मुंह नहीं खोलते वो भी बताइए मुझे कि उस इस्म को क्या कहते हैं जो जिसके बारे में खबर दी जाती है, सैयद अज़ीम, उस इस्म को क्या कहते हैं रबी में जिसके बारे में खबर दी जा रही है। यही मसनत, इलाही मसनत इलाही। इलाही मुजाफ मुजाफ इलाही हर जगह बोलते रहते हैं, तो मसनद इलाही की तारीफ करो। जिस इस्म की खबर दी जा रही है, वो जिस इस्म की खबर या जिस इस्म के बारे में कुछ कहा जा रहा है वो मसनद इलाही, और जो खबर है उसके बारे में वो मसनद। वो मसनद है। अब खामा जैदुन अगर मैं कहा तो इसमें मसनद इलाही क्या है? हाँ, जैदुन मसनद इलाही है और खामा मसनद है, और अगर मैं कहूं कि जैदुन खायमुन, तो फिर खामा मसनद और जैदुन मसनद इलाही। वेरी गुड, यानी पहले क्या आ गया? मसनत इलाही आ जैदुन, गया। जैदुन पहले आ गया, जैदुन मसनद इलैही हो गया, और उसके बारे में हम खबर दे रहे हैं कि वो खामा खड़ा हुआ है, वो खड़ा हुआ है। ठीक है, तो अब ये क्या हो गया, ये मसनद जैदुन मसनद इलाही हो गया और खामा मसनद। मसनद हो गया। चलिए, अब आज जो हम करेंगे बहुत तफसील से थोड़ी चीजें करने वाले हैं, और उसको समझिए, और उसके बाद मेरी ऐन ख्वाहिश ये है कि आप में से हर कोई इसको समझने की कोशिश करें और चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो हम एक डेफिनेशन लेते हैं, इंतहाई आसान चीजें आपके जहन में रह के मैं कुछ बता रहा हूँ, मेरे जहन से नहीं बता रहा, आपके जहन से बता रहा हूँ। सबसे पहले हम जो चीज लेंगे वो है जुमला, जुमला सेंटेंस, सेंटेंस है ना, किसे कहते हैं जुमला? अरबी में उर्दू में एक ही बात है, एक ही लफ्ज इस्तेमाल होता है जुमला, और इंग्लिश में सेंटेंस। जुमला किसे कहते हैं दानिश? फिर एक बार। जी सर, जुमला जो है वो एक जुमानी जो बात होगी या एक कलेक्शन ऑफ वर्ड्स होगा, इसका मतलब पूरा समझ में आ जाए। नहीं, वो एक छोटा सा इसका डेफिनेशन याद रखिए, पहला स्टेप। आज जो हम करेंगे स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज। जी जुमला है, जुमले की दो किस्में हैं, दो किस्में हैं। एक वो जो ताम हो या मुफीद हो, पूरी बात समझ में आ जाए। अगर मैं उल्टी सीधी बातें करूंगा तो आप एक लफ्ज भी नहीं समझ सकेंगे, एक लफ्ज भी नहीं समझ सकेंगे। अगर मैं मुकम्मल कोई बात कर रहा हूँ जो आपकी समझ में आ रही है, तो ऐसी सूरत में वो जुमला कहलाएगा, वो जुमला कहलाएगा। ठीक है, चलिए अब इसकी दो किस्में हुई, दो किस्में हुई। ठीक है, पहली
सर तो जुमले की एग्जैक्ट डेफिनेशन पे क्या होगी, वो हरूफ जो जिनका मकसद मतलब मजमुआ जिनका समझो समझ आ जाए। अभी एक सेकंड फातिमा, थोड़ी देर रुक जाओ, सब बात समझ में आ जाएगी। जुमला कुछ अल्फाज का मजमुआ होता है, चाहे वो दो हो या दो से ज्यादा हो, उसको जुमला कहते हैं। इतनी बात समझ लिए आप फातिमा? जी सर। चलिए आगे भी और थोड़ा आपको धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप हम चलेंगे। अब एक किस्म का वो जुमला होता है जिसको हम जुमला गैर मुफीद कहते हैं, विच इज कोई मुफीद नहीं है, कोई बात का एक थोड़ा सा हिस्सा समझ में आता है। बाबा उसको मुरक्कब ही बोलेंगे। अभी ठहरो जी, बीच में डिस्टर्ब नहीं करो, मेरे लिहाज से चलना तो जो करेंगे करेंगे इंशाल्लाह, लेकिन सिर्फ उसको हम क्या कहेंगे, गैर मुफीद कहेंगे, गैर मुफीद। एक सेकंड, गैर मुफीद, इसमें थोड़ा सा टाइम तो लग रहा है, लेकिन गैर मुफीद। ये समझ में आ रहा है ना, गैर मुफीद है। अब इसमें जैसा बीच में बोले, मुरक्कबात भी हैं, जुमले का कोई आयत का एक टुकड़ा है, जैसे आप कहते हैं कुल कुल, ये अपनी जगह एक जुमला है, इसके अंदर एक अमर भी है, उसके अंदर एक सब्जेक्ट भी है, उसके अंदर एक वर्ब भी है, और उसका सब्जेक्ट सेकंड पर्सन है, वो सेकंड पर्सन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उनसे खिताब हो रहा है, कुल एक जुमला है कमरे, बट ये गैर मुफीद है, इसके कोई मायने पूरे नहीं निकल रहे। अगर हम सारी खाली कुल कह दें या तो आप कहिए कह दें, इट्स नॉट ए सेंटेंस, बट एक्चुअली इट इज ए सेंटेंस, ये एक जुमला है, इसमें फेल और फाइल है लेकिन जुमला नहीं है। बात समझ में आ रही है? जितने मुरक्कबात हैं, जितने वर्ब हैं, उसके अंदर एक फेल भी है, एक फाइल भी है, तो वो खुद एक जुमला है। और जब पूरी बात मुकम्मल समझ में आ जाएगी तो उस वक्त उसको जो कहेंगे वो जुमले मुफीद कहलाएगा, उसको उस वक्त क्या कहलाएगा, जुमले मुफीद कहलाएगा। ये मीम है मुफीद, इसको और एक भी कहते हैं ताम, ताम जुमले ताम। अब कुल के बाद क्या कहना है, अल्लाहु अहद कहना है, कुल अल्लाहु अहद कहना है। तो अब यहाँ पर अब जाके बार पूरी हुई कि हुक्म हो रहा है, कुछ कहने का हुक्म हो रहा है, अब वो क्या कहना है वो बताया जा रहा है, कि ये ऐलान करना है कि अल्लाह अहद है, अल्लाहु अहद। तो इसको हम क्या कहेंगे, अब बोलिए इसे क्या कहेंगे, मोहित क्या कहेंगे, जुमले ताम बोलेंगे, जुमले ताम भी बोलेंगे, और क्या बोलेंगे, जुमले जुमले मुफीद भी बोलेंगे, मुफीद बोलेंगे। तो आप जितने आप पूछे थे गैर मुफीद में तमाम मुरक्कबात आ जाएंगे, या कोई एक टुकड़ा आयत का आ जाएगा, यानी एक बड़ा कंफ्यूजन जो हमारे सीनियर स्टूडेंट्स में भी है वो भी आज दूर हो जाएगा। ठीक है, मुफीद और गैर मुफीद, गैर मुफीद को हम उठा के भी रखते हैं अपनी पॉकेट में, मुरक्कबात हैं और बहुत सी चीज़ें तो आप जानते हैं, खाली फेल है
उसके अंदर मुजारे है तो उसमें भी एक सब्जेक्ट होता है और फेल होता है, इसको हम गैर मुफीद को अभी बात नहीं करेंगे, बल्कि आज हमारा मेन टॉपिक है जुमले ताम जो पूरी बात कहता है। पूरी तवज्जो से पहले मेरी बात सुन लीजिए, बीच बीच में सवालात भी करूंगा, जिससे सवाल करा वो जवाब देना। तो जुमले ताम कोई आयत या कोई आयत का ऐसा टुकड़ा जिसमें बात पूरी हो जाती है वो जुमले ताम है, वो जुमले ताम कहलाएगा या फिर जुमले मुफीद कहलाएगा, इसलिए कि एक बात पूरी होगी। अब जुमले ताम के हम अकसाम करेंगे, तीसरी चीज नंबर से याद रखिए, पहला हम क्या करें जुमला नंबर एक जुमले के बारे में, जुमला उसकी किस्में, उसके बाद पहली जो किस्म लिखे इसको छोड़ दिए, बाद में बात करेंगे। दूसरी किस्म मुफीद के बारे में हम बात करें, और ये आज हमारा मेन टॉपिक है मुफीद। ताम उतना टुकड़ा जहां तक बात पूरी हो जाती है, ठीक है। अब मुफीद को हम क्या करेंगे, मुफीद को कि कितने किस्म के जुमले मुफीद होते हैं, कितने किस्म के जुमले मुफीद होते हैं, चलिए कितने किस्म के जुमले मुफीद होते हैं। अब ये सवाल का जवाब कोई दे सकते हैं यहाँ पर या नहीं, मैं जिससे पूछूंगा सर सदफ हुसैन, जुमले मुफीद या ताम कितने किस्म के होते हैं? अस्सलाम वालेकुम सर। नहीं सर इसका तो मुझे नहीं याद। चलिए सबको आपको भी मालूम है, मुझे मालूम है कि आपको मालूम, आपसे ज्यादा मैं आपके दिमाग को पढ़ सकता हूँ, आपको मालूम है, लेकिन इस वक्त फौरी तौर पर दिमाग काम नहीं कर रहा है। चलिए और एक कोई मैं बताऊं, आप तो बिजी रहते हैं हमेशा, आपसे चलिए बताइए। ये इस्मिया और फेलिया। ठीक है, अच्छा दानिश रहमान, जुमले कितने किस्म के होते हैं मुफीद ताम? सर एक खबरिया और एक इंशाइया। देर गया, बस दो ही किस्म होते हैं, पर इसको अच्छी तरह से समझ लीजिए। फरेहा खाजी उसका जुज जवाब दे रहे थे आप, लेकिन जुमले के दो अकसाम हैं। एक पहली जो किस्म है वो है खबरिया जुमला, खबरिया, और दूसरा है इंशाइया। इंशाइया जुमला, अब देखिए इसके दोनों के डेफिनेशन, इन दोनों के डेफिनेशन। अंग्रेजी में खबरिया जुमले को क्या कहेंगे, एनीवन अफसर क्या बोलेंगे खबरिया जुमले को? अंग्रेजी में कबरिया जुमले को क्या बोलेंगे? फरेहा खाजी खबरिया जुमले को क्या बोलेंगे? इन्फॉर्मेटिव, इन्फॉर्मेटिव असर्टिव है ना, असर्टिव सेंटेंस, इंफॉर्मेटिव सेंटेंस जिसमें कोई स्टेटमेंट होता है। स्टेटमेंट हमेशा किसी इस्म के बारे में, किसी चीज के बारे में कोई इंफॉर्मेशन दी जाती है ना। स्विमिंग इज ए गुड एक्सरसाइज, ये एक नाउन है स्विमिंग। रनिंग इज ए गुड एक्सरसाइज, समथिंग इज गुड बैड, ये जो इंफॉर्मेशन है। खबरिया जुमला वो होता है जिसमें किसी इस्म की खबर दी जाती है, इससे आसान डेफिनेशन कोई नहीं हो सकता। खबरिया जुमला किसे कहते हैं, रिपीट कीजिए यहाँ पर अफसर, रिपीट करिए। जिसमें
किसी इस्म की खबर दी जाती है, खबर दी जाती है। अंग्रेजी में क्या बोलेंगे उसको? असर्टिव सेंटेंस। असर्टिव सेंटेंस बोलेंगे, है ना। वो उन्होंने अपने तौर पे इंफॉर्मेटिव भी कहा, लेकिन अंग्रेजी में जो सेंटेंस के काइंड से असर्टिव और फिर जो है इंट्रोगेटिव, एक्सक्लेमेटरी और इम्परेटिव, वो काइंड से, ठीक है। लेकिन उसको हम असर्टिव सेंटेंस, जो स्टेटमेंट होता है, इंफॉर्मेशन दी जाती है, लेकिन उसको असर्टिव सेंटेंस कहते हैं। अब असर्टिव सेंटेंस या खबरिया जुमला होता है तो इसमें क्या क्या चीजें होती हैं? खबरिया जुमले में क्या क्या चीजें होनी चाहिए? दानिश, क्या क्या चीजें होनी चाहिए सर इसमें? बेसिक होना चाहिए और एक उसकी खबर होनी चाहिए। वेरी गुड, बिल्कुल। एक उसके लिए इस्म जरूरी है, एक इस्म जरूरी है, और उसके बाद उस इस्म के बारे में जो इंफॉर्मेशन है वो जरूरी है, वो इंफॉर्मेशन उसके बारे की जो है वो भी जरूरी है। तो दो चीजें इंतहाई जरूरी हैं, एक इस्म और फिर उसकी खबर। एक इस्म, उसके बारे में इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन जरूरी है। तो उसको हम क्या कहेंगे? जुमले खबरिया कहेंगे, जुमले खबर। ये जो इस्म है इसका और एक नाम, अभी थोड़ी देर पहले हम बात कर रहे थे, क्या है वो? फिर बीच में बोले नहीं, फिर बीच में, ये बड़ी खराब आदत है, कौन से क्लासों में पढ़ी नहीं मालूम। थोड़े से बहुत तुम तो एडवांस है, अभी पढ़े हुए हैं, जिसको मैं इस वक्त से मेरा टारगेट, बाकी सब साइलेंट एरर्स हैं, जिसको मैं टारगेट बना रहा हूँ वो उसको, उनको मौका दीजिए सीखने का, मुझे जज करने दीजिए। एक अभी हम एक थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे, एक इसके लिए दो चीजें अहम हैं, अगर खबर दे रहे हैं, असर्टिव सेंटेंस है तो उसके लिए दो चीजें जरूरी हैं। क्या दो चीजें? दानिश ने भी बताया था, फरेहा खाजी, इस्म है तो उसका और एक नाम हम पढ़े थे, क्या था बोलिए? मैं चाहता हूँ आप सीखें, आप एक बहुत इंटेलिजेंट मेरे शागिर की बहन है और आप में भी है वो चीज, मैं सिखाना चाहता हूँ। मसना दिलाए, वो इस्म जिसके बारे में खबर देना हम चाहते हैं उसको हम मसना दिलाए कहेंगे, और फिर वो जो खबर है उसको क्या कहेंगे? मसनद, मसनद कहेंगे, इसे मसनद कहेंगे और इसको मसनद इलाही कहेंगे, ठीक है। ये दो चीजें किसी भी खबर या जुमले में जरूरी है, ठीक है। अब ये इतनी आसान बात है, थोड़ा सा तवज्जो दीजिए। अब खबर या जुमले में मसनद इलैह की खबर किन किन तरीकों से दी जा सकती है, उसकी कितनी किस्में हैं, खबरिया जुमले की कितनी, ये सब रोज हम सुनते रहते हैं, लेकिन ऐसा मैकेनिकली खबरिया जुमले की हम किसी मसनद इलैह की मसनद किन किन तरीकों से बता, रोज सुनते हैं बात, लेकिन थोड़ा उसको मैं आपके जहन में इतना क्लियर कर देना चाह रहा हूँ, इतना क्लियर कर देना चाह रहा हूँ कि वो आपके जहन से फिर नहीं निकलेगा। कितने तरीकों से? अफसर, कितने तरीकों से हम खबर दे सकते हैं? रोज सुनते हैं, रोज तफसीर में सुनते हैं। चार तरीकों से, या चार मैं बना दिया वो फिगर, वो बोलने में भी आसानी होगी, ठीक है, बहुत सही है, चार तरीके। अब चार में पहला क्या तरीका है? हम्म,
तो रोज सुनते हैं आप बैठ के सवा घंटा यही सुनते हैं कि ये जुमला फेलिया है, ये इस्मिया है, ये काना का है, ये इन्ना का है, उसके क्या माने। वो खाली सुन लेने से, रट लेने से नहीं, थोड़ा सा दिमाग के अंदर भी वो बात उतरनी चाहिए कि खबर कितने तरीकों से दे रहे हैं। अभी मैं जवाब भी दे दिया, फेलिया पहले तो नंबर एक इस्मिया। इस्मिया जुमले में हम क्या करते हैं? इस्म की खबर। बस जैदुन आलिमुन, जैदुन आलिमुन, जैदुन मुज्तहिदुन। जैद उसके जितने खसूसियात हैं आप एक एक जुमले में, जैद आलिम भी है, जैद बहुत मेहनती भी है, जैद हैंडसम भी है, जैद काहिल भी है, जैद इबादत गुजार भी है, जैद गुनाहगार भी है। अब ये जितने आप जुमले जैद के बारे में या बकर के बारे में बोलेंगे तो उसमें एक इस्म आ रहा है, उसके बाद उसकी खबर आ रही है। तो ऐसे जुमले को क्या कहेंगे जिसमें इस्म पहले आ रहा है फिर खबर बाद में आ रही है? अभी आपने कहा, क्या कहेंगे उसको? जुमले, जुमले इस्मिया। वेरी गुड। अब ये उम्र भर नहीं बोल सकते। जुमला इस्मिया किसे कहते हैं? वो जुमला जिसमें इस्म पहले आएगा, जिसमें इस्म पहले आएगा। और उस इस्म के बारे में अभी जैद के बारे में 1000 बातें गिना दिया, गुनाहगार भी है, नेक भी है, शरीफ भी है, बदकार भी है, सब चीजें उसके बारे में। तो पूरी चीजें आप जैद के बारे में जो भी कह रहे हैं वो क्या है? जैद क्या है? इस्म है। और क्या है? पूरे बोलते जाना। और क्या है? मसना दिल है। वेरी गुड, मसना दिल है। और क्या बोलते हैं इसको? मुब्तदा। उस फिर कौन बोलेंगे? ये कौन है? ये विद दिस अजीबा, बीच में नहीं बोलो बाबा, बीच में नहीं बोलो, दूसरों को सीखने दो। तुम तो अरबी में पढ़े हुए हैं, लिखे हुए हैं, थोड़ा सा बस एडवांस चीजों में तुमको ऊपर लाना है। तुम्हारे साथ बीच में बोले तो जिसको मैं टारगेट बनाया हूँ उनको सीखने दो। ये दूसरी बार बोल रहे हैं आप। चलिए और क्या बोलते हैं? और उन्होंने बोल दिए बीच में, बोलो सर, तीन बातें बोले आप। क्या बोले थे? इस्म बोले, मसनद इलह बोले। एक ही बात है ना? बिल्कुल, इस्म बोले, मसनद इलही बोले, मसनद इलही बोले। और तीसरा हम क्या बोलते रहते हैं इसको? उसको अभी बोलो ना, नजीब सुने नहीं तुम। ताम, वो तो जुमले की खसम है। दानिश क्या बोलते हैं उसको? मुब्तदा। मुब्तदा, मुब्तदा, मुब्तदा के माने कोई ऐसे आसमान से उतरा हुआ या बड़ी मुश्किल चीज नहीं। मुब्तदा माने जिससे हम बात शुरू कर रहे हैं, इस्म से बात शुरू कर रहे हैं, तो वो मुब्तदा है। बात इब्तिदा से वो लफ्ज निकला है। इब्तिदा माने किसी चीज को शुरू करना, शुरू करना, शुरू जिससे हो रहा है। तो मुब्तिदा कोई ऐसा मुश्किल वर्ड नहीं है कि चूंकि वो इब्तिदान वो इस्म आया है, वो इब्तिदान वो इस्म आया है, इसीलिए उसको मीम से मुब्तिदा कहते हैं। मुब्तिदा माने बात इस्म से शुरू हो रही है और फिर उसके बाद उस इस्म के बारे में जो कुछ भी हम कहते हैं उसे क्या कहेंगे? जैद अभी बुलाना, मेहनती है, मरा हुआ है, जिंदा है, आलिम है, फाजिल है, सारे खबर दे रहे हैं जैद के बारे में, उसको क्या बोलेंगे? सर मैं बोलूं? बोलिए। खबर बोलेंगे उसे। उसे खबर। और क्या बोलेंगे? मसनद बोलेंगे उसको। ये तमाम बातें कंफ्यूजन नहीं, एक ही चीज है,
एक ही बात है, उसके 50 नाम है ना। अब बहुत से लोग ऐसे होते हैं, दोस्त अलग, रिश्तेदार, माँ बाप अलग नेक नेम से पुकारते हैं, एक असली नाम होता है, एक उर्फियत होती है। तो वैसे एक चीज के 50 कई नाम है जिससे हम इस्म से बात करना शुरू करे हैं, जुमला शुरू करे हैं, तो उससे इब्तदा हुई, इसलिए से मुब्तदा कहेंगे, उसी को मसनद इलैह भी करेंगे, इसलिए कि उससे उससे उस इस्म की हम बारे में कोई बात करना चाहते हैं, उसी को इस्म भी कहेंगे, है ना। तो इस्म तो वो सरफी एनालिसिस में कहेंगे, कबर कहेंगे, और क्या कहेंगे, मसनद भी कहेंगे, ठीक है। तो पहली बात तो हम ये देखे कि जुमला जो है एक गैर मुफीद होता है, गैर मुफीद की बात आज हम नहीं कर रहे हैं, फिर कभी करेंगे इंशाल्लाह, हयात रही तो। एक जुमला मुफीद जिसको जुमला ताम भी कहते हैं, जुमला ताम सिर्फ दो किस्म के होते हैं, वो दो किस्म क्या है, आसमान की कोई खातून रहती है यहाँ पर, कभी तो मुंह खोला करो यार, कभी तो खाली अभी सुन रहे हो, कभी मुंह खोलो, कुछ सीख रहे हैं, क्लास में आ रहे हैं, मेरा फर्ज बनता है कि आप कुछ मुंह खोलें, कुछ तो बोलें। खबरिया इंशाया, इंशाया और रात के खाने को भी इंशाया बोलते, इंशाया वो रात के खाने के अंदर मत जाइए, ये इंशाया है, इंशाया बस खत्म। खबरिया, खबरिया में पहली किस्म क्या है, चार किस्म से खबर दे सकते हैं। पहली किस्म क्या है, अस्मा खामोश रहती हैं, ये पहली किस्म है जी। अस्मा कम बोलती हैं, अस्मा बिल्कुल नहीं बोलती हैं, अस्मा को बोलना ही नहीं आता है, ये सब क्या, किसके बारे में बोल रहा हूँ, इसम के बारे में बोल रहा हूँ, मसनद इले इसम, मैं अस्मा के बारे में बोल रहा हूँ जी, किसके बारे में बोल रहा हूँ, फिर बोलिए इसम, फिर वही बोल रहा हूँ, अपना नाम लेने में क्यों शर्मा रहे हैं, अच्छा अस्मा के बारे में बोल रहे हैं। हाँ, तो अब ये अस्मा क्या हो गया, अस्मा को क्या क्या नाम देंगे आप ग्रामर के लिहाज से, आपका नाम क्या है, नंबर एक इसम मसनद इले, और खबर, खबर मसनद, मसनद हो गया, आपके नाम से जुमला शुरू हुआ था मेरा, तो उसको क्या करेंगे, मुब्तदा, मुब्तदा, दो चार बार बोल लीजिए, मुब्तदा, मुब्तदा, मुब्तदा के माने क्या है, शुरुआत, जहां से जुमला शुरू हो रहा है जी, ठीक है। तो इस तरह से एक एक किस्म वो है कि किसी इस्म से जुमला शुरू हो और उसकी बाद में खबर दी जाए, और कभी उल्टा भी होता है, खबर पहले आती है और वो डिलेट मुब्तदा होता है, वो अलग बात है, उसको फिलहाल दो चीजें उसके अंदर जरूरी हैं, एक इस्म जरूरी है और दूसरा उसके बारे में जो भी स्टेटमेंट दिया जाएगा। अप टू दिस पॉइंट इज क्लियर, एक पहली किस्म खबरिया जुमले की क्या है, फरेह खाजी जल्दी जल्दी जी, ताम जुमले की बोल रहे हैं या ये इस्मिया खबरिया, ताम के दो किस्म हैं, अभी दूसरी किस्म की तरफ तो हम गए नहीं, तो उसके बारे में कैसे पूछूंगा मैं, नहीं ताम की पहली, ताम की पहली किस्म क्या है, खबरिया, बस दूसरी किस्म क्या है, इंशाया, इंशाया की बात करें आज हम, नहीं हम खबरिया की बात कर रहे हैं, खबरिया की बात, तो हम क्या करेंगे, खबरिया के बारे में ही बात करेंगे, खबरिया के माने क्या है, इंफॉर्मेटिव जैसा आप कहते हैं, असर्टिव, आप किसी इस्म के बारे में इंफॉर्मेशन दे रहे हैं, तो पहली किस्म क्या है खबरिया जुमले की,
ये ताम ही होगा, मुफीद ही होगा या इस पूरी हो जाएगी जी। इस्मिया, इस्मिया जुमला, इस्मिया की क्या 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 जरूरी है उसके लिए? उसके लिए इसम और उसकी खबर, या इसम को फिर हम मसनद इलाही भी कह सकते हैं और मुब्तदा भी कह सकते हैं। वेरी गुड। और उसकी खबर, खबर एक लफ्ज भी, एक कलिमा भी हो सकता है, पूरा जुमला भी हो सकता है, वो फिर अलग। लेकिन अब जाके ये जुमला ताम हो गया, जुमला मुफीद हो गया, ठीक है। अच्छा, अब इसकी अहमियत क्या है? ये जुमला क्यों बोला जाता है? खबर या जुमले का इस्तेमाल क्यों होता है? क्यों करना हम इस्तेमाल इसको? असर्टिव सेंटेंस अंग्रेजी में क्यों बोलना, उर्दू में क्यों बोलना? बकर अच्छा है बुरा है, ये खबर देने की क्या जरूरत है? यस दानिश, मेरा सवाल समझ आ रहा है? सर उसको मतलब इंफॉर्मेटिव बनाने के लिए, मीनिंगफुल सेंटेंस बनाने के लिए। हाँ, मीनिंगफुल बनाने के लिए उसमें हमें ये सारी इंफॉर्मेशन ऐड करनी पड़ेगी। इसम भी मुब्तदा, उसका मसनद अलैही भी, मैं ये समझ रहा हूँ। मैं सही समझा सर सवाल आपका? थोड़ा सा, थोड़ा सही समझे, पर समझ तो रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, सब काबिल लोग हैं, मैथमेटिक्स के लेक्चरर हैं, कैसे समझेंगे नहीं। लेकिन अब देखिए, उसके लिए जो भी इंफॉर्मेशन आप दे रहे हैं, इट कैन बी वेरीफाइड, है ना? आप मसनद इलाही के बारे में जो कह रहे हैं वो वेरीफाई हो सकती है कि वो इंफॉर्मेशन सही है या गलत है। आप कह दिए जैद झूठा है, आप झूठे हो सकते हैं कहने में, जैद तो बड़ा सच्चा है। आप कह दिए जैद बड़ा गुनाहगार है, झूठ भी हो सकता है, जैद तो बड़ा परहेजगार किस्म का भी हो सकता है। दैट ए सेंटेंस वेयर यू कैन वेरीफाई द इंफॉर्मेशन एंड फाइंड आउट इट्स करेक्टनेस और वेदर इट इज रॉन्ग, रॉन्ग इंफॉर्मेशन है। ये चांस आपको सिर्फ जुमले इस्मिया में या और दूसरे किस्म के जुमलों में मिलेगा जिसमें मसनद इलाही की जो खबर है वो एक वेरिफिकेशन, यानी सबसे पहली चीज ये कि उसके अंदर एक मसनद इलाही हो और फिर उसकी खबर हो और उस खबर का आप वेरीफाई कर सकते हैं। ये मैं ग्राउंड बना रहा हूँ इंशाइया की तरफ जाने के लिए। लेकिन खबरिया में एक ही चीज है, वो ये कि आपको किसी इस्म के बारे में खबर दी जाती है और उसका फायदा यह है कि यू कैन वेरीफाई इट वेदर द इंफॉर्मेशन आर राइट और रॉन्ग। ये करेंगे ना, आप कोई बोल दिए सैयद साहब बहुत झूठे हैं, सो यू कैन नॉट बिलीव इन इट, आप उसको वेरीफाई कर सकते हैं। इस जुमले की खसूसियत, यहाँ तक बात समझ में आई दानिश? जी सर। अल्हम्दुलिल्लाह, तो हम कितनी बातें पढ़े अब तक अफसर, जल्दी जल्दी कोऑपरेट विद मी जी, कितनी बातें पढ़े? जुमले की दो किस्में। कौन से जुमले की? ये ताम जुमले, ताम या मुफीद या मीनिंगफुल। मुफीद, मुफीद फायदामंद, मुफीद फायदामंद, यानी जिससे हमको फायदा होता है, बात पूरी समझ में आ जाती है, उसी को जुमले ताम भी कहते हैं। तो उसके उसके पहली किस्म क्या पढ़े हम? खबरिया जुमला। खबरिया, खबरिया जुमले के की पहली किस्म क्या पढ़े? इस्मिया। इस्मिया में क्या दो चीजें, कितनी चीजें जरूरी हैं? इस्म और खबर। वेरी गुड। इस्म को और क्या कहते हैं? इस्म को मसनद इलैह और मुब्तदा, बस ये भी कहते हैं। और उसके बाद जो खबर है उसको क्या क्या कहते हैं? मसनद। और क्या कहते हैं?
और सॉरी सर, मैं समझा म्यूट कर। बोलो आप सर, क्या बोलते हैं, दूसरे लोगों को मौका मिल रहा है बोलने का। खबर तो खबर पहले बोल, खबर को क्या कहेंगे, लेकिन बोलना है ना, खबर तो खबर ही है, बोले तो खबर खबर ही रहती, लेकिन उसे खबर भी कहते हैं, वो मसनद भी है। तो जुमले इस्मिया या खबरिया, जुमले खबरिया में दो चीजें जरूरी हैं, एक मसनद लय होना और उसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन होना। अगर मसनद लय से जुमला शुरू हो रहा है, इसम से शुरू हो रहा है, तो वो जुमले इस्मिया कहलाएगा, जिसमें पहले इस्म आएगा या मसनद लय आएगा उसको हम मुब्तदा कहते हैं, और उसकी जो खबर है वो एक लफ्ज भी हो सकता है, पूरा जुमला भी हो सकता है। यहाँ तक बात समझ में आई सर? जी। चलो दूसरी किस्म जुमला खबरिया की, यस, जुमला फेलिया। जुमला फेलिया, वेरी गुड, जुमला फेलिया। अब ये जुमले फेलिया क्या होता है, इसमें भी कितनी चीजों की जरूरत है। ये चीज रिपीट करना लिया के यहाँ पर बिठाना, इस पे फेल रहना, नहीं बापा, क्या पढ़े जुमले इस्मिया में, क्या पढ़े हम, क्या क्या जरूरी है, दो चीजें जरूरी है बताया था जी, क्या है वो दो चीजें जरूरी, इस्म और खबर। यहाँ पे फेल और फेल एक इस्म है, एक खबर है ना जी। और फिर क्या जरूरी है, दूसरी चीज क्या जरूरी है, उसको हम क्या नाम देंगे इस्म को, मुब्तदा। मुब्तदा तो अभी नहीं आएगा, इसका नाम फेलिया इसीलिए है कि ये इसकी इब्तदा इस्म से नहीं हो रही है, फेल। कंफ्यूज हो रहा है, उसमें दो चीजें जरूरी है, वो दो चीजों का नाम बताओ मुझे, वो दो चीजें जो इस्मिया में भी जरूरी है। एक फेल है, फेल को गोली मारो बाबा, बंदूक है तुम्हारे पास नहीं है तो पैसा उधार ले लो, फेल को गोली मारो। फिलहाल दो चीजें जो खबरिया में जरूरी है, चाहे वो इस्मिया हो या फेलिया हो, वो दो चीजें क्या हैं, इस्म और खबर। इस्म, इस्म को क्या कहते हैं, इस्म मुब्तदा था, अब यहाँ पे फिर नाम बदल जाएंगे उसका, क्या है ना, या दूसरे नंबर पे उसका नाम क्या है, खबर। या दो तीन चीजें लिखी हुई है, इस्म, मसनद इलैह, मुब्तदा, इनमें से क्या चीज है, मसनद इलैह। ये दो चीजें, ये चारों किस्म के जुमले जो हम कुछ कर एक कर लिए और करने वाले हैं, उसके अंदर ये दो चीजों का पाया जाना इंतहाई जरूरी है, तो ऐसी ही सूरत में इसको जुमले खबरिया कहेंगे। वो दो चीजें क्या हैं, वो है मसनद इलैह और मसनद। ये जुमला समझ के रट के मेरे को बताइए कि जुमले खबरिया के लिए दो चीजों की बहुत जरूरत। अब वो दो चीजों की बड़ी अहमियत है, अब वो दो चीजें क्या हैं, इस्म उसकी खबर, या फिर एक मसनद इलैह, जिसको हम, वही बात है, इस्म क्या, मसनद जिसकी हम खबर दे रहे हैं, मसनद इलैह और उसका मसनद, ये चारों में दो ही चीजें हैं हमें।
अब मसनत का नाम मसनत इलाके इलाके कुछ और नाम बदल जाएंगे, वो नाम जुमले के लिहाज से बदलेंगे, लेकिन चारों जुमलों में दो चीजें कौन सी जरूरी हैं फिर एक बार बोल दो। मसनद इलह और मसनद, बस ये जहन में बिठा लो, कोई भी खबरिया जुमला हो डैश डैश डैश, कंप्लीट करो मेरी बात को। हर खबरिया जुमले में मसनद इलह और मसनद जरूरी है, बस खत्म। उसी लिए कि उसी को खबर कहते हैं, उसी को जुमला खबरिया कहेंगे, इसलिए कि उसमें एक मसनद इलाही है जिसके बारे में आप खबर दे रहे हैं। ये रोज सुनते हैं। अब जुमला इस्मिया है, चूंकि ये जुमला फेलिया है, ये फेल से शुरू हो रहा है, फेल से शुरू हो रहा है, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, जुमला फेलिया। इस्मिया में मुब्तदा था, मुब्तदा इस्म था, मसनद इलाही पहले आया था, उसकी खबर बाद में आई थी, लेकिन जुमले फेलिया में अब हम कह रहे हैं खामा खड़ा हुआ जैदुन, खामा जैदुन। अब इस क्या है, ये खामा क्या है? खामा इसका फेल, इसका फेल है। तो अब ये फेल के बाद ये क्या है, इसमें क्या और क्या नाम देंगे आपको? फेल है और क्या है? मसनद है, वेरी गुड। आप समझ रहे हैं, भेजा देखे प्याते जा रहा, यहाँ मसनद पहले आ गई, हम खबर पहले दे रहे हैं। अलमा जैदुन, जैदुन इल्म हासिल किया, या फिर लाइबा जैदुन, जैदुन खेला, जैद खेला, या फिर नामा जैदुन, जैदुन सो गया। नहीं, तो ये सारे जैद के बारे में आप दे रहे हैं, लेकिन मसनद पहले आ रही है, और मसनद इलाही का है क्या है इसमें? जैदुन। चूंकि फेल पहले आया तो अब इसको जुमले इस्मिया नहीं बोलेंगे, वहां इस्म पहले आया तो जुमले इस्मिया बोले थे, यहाँ फेल पहले आया तो उसको क्या बोलेंगे, जुमले फेलिया, फेलिया कहेंगे। क्यों कहेंगे? इसलिए कि ये फेल से शुरू हो रहा है। और इसमें फर्क क्या पड़ जाएगा मसनद और मसनद इलाही का? आगे पीछे। हाँ, आगे पीछे बोले तो वो क्या बात थी? मसनद पहले आएगा, मसनद इलाही बाद में आएगा, आगे पीछे, आगे पीछे, ये तो कोई माने नहीं है ना। मसनद पहले, यहाँ पर मसनद बाद में आ रही थी, इसम पहले आ रहा था, मसनद इलाही पहले था, कौन सा जुमले इस्मिया में। अब चूंकि फेलिया आ गया तो इसमें मसनद खामा है, नामा है, लईबा है, तो ये सारी चीजें वो उसकी खबर, उन्हें खेल रहा है, उन्हें सो गया, उन्हें मर गया, उन्हें जिंदा है, ये जो भी खबर जैद के बारे में आप दे रहे हैं, तो इसमें ये चूंकि फेल से शुरू हुआ इसलिए से क्या कहेंगे? जुमले फेलिया। अब आया समझो, थोड़ा सा बहुत मुश्किल चीज सब बता रहा हूं मैं, इतना समझने के अवसर जिंदगी दुश्वार करके रखे हैं आप मेरी। सीधी सी बात है, जुमले इस्मिया की तारीफ कीजिए, तज़ीन जुमले इस्मिया की तारीफ कीजिए। जुमले इस्मिया, शुरू से बोलूं, जुमला मुफी से जुमला इस्मिया बोलूं, जुमला इस्मिया खबरिया की बात, जुमले इस्मिया में जो सो एक उन्हें इस्म से शुरू होता उसको मुब्तदा बोलते या मजदर इलह बोलते। मजदर नहीं है, मसनद, मसनद इलह ही बोलते या जुमले इस्मिया बोलते। तो जुमले इस्मिया में क्या क्या चीजें जरूरी है? उसमें मुब्तदा और उसकी खबर, दो मुब्तदा इस्म और उसकी खबर, दो चीजें जरूरी है। इस्म से ज्यादा सही लफ्ज क्या बोलना है उसको? मुब्तदा। अरे मुब्तदा को गोली मारो जी, इस्म पहले आ रहा है उसको मुब्तदा कहते हैं।
लेकिन अब ये फेलिया में इसम बाद में आ रहा है तो इसको मुब्तदा थोड़े कहेंगे हर जगह, उसको जो है सो मजदर इलाही बोली। मजदर मजदर क्या इतना एक मसनद, मसनद वो शादियों में बिठाते नहीं, बेटियों की शादी में मसनद कितना इस्तेमाल करे, वो मसनद नहीं है, ये दूसरी मसनद है। हाँ ये दूसरे किस्म की मसनद है, इसको ले जाके शादी में नहीं बिठा सकते। चलिए तो दो चीजें हैं, अब जुमले इस्मिया में क्या होता है, बस क्या क्या चीजें जरूरी है किसी भी खबर या जुमले में, मसनद इलह और मसनद मुब्तदा और उसकी खबर। अरे मुब्तदा को गोली मारो जी पहले, किसी भी जुमले में मसनद इलह कितनी चीजें जरूरी हैं, मसनद इलह और मसनद दो चीजें, ये दो चीजें हैं तो ही वो जुमले खबरिया है, उसका माने ही वही है जुमले खबरिया के, कि एक कोई इस्म है कोई शख्स है उसके बारे में आप खबर दे रहे हैं, इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। जुमले इस्मिया में क्या तरतीब होती है, उसको जुमले इस्मिया क्यों कहते हैं, क्योंकि उन्हें इस्म से शुरू होता। वेरी गुड, और फिर उसमें पहले क्या होता है बाद में क्या होता है, पहले मसनद इलाही होता है फिर बाद में मसनद होता। चलिए उसको इसीलिए क्या कहते हैं, जुमले इस्मिया किस लिए कहते हैं, क्योंकि मसनद इलाही पहले आ रहा और मसनद बाद में, या फिर इस्म से शुरू हो रहा, या उन्हें इस्म से शुरू हो रहा। चलिए अब दूसरी किस्म जुमले फेलिया है, ये भी इसमें दोनों चीजें हैं, कौन सी दोनों चीजें हैं इसमें, मसनद इलाही और मसनद। क्यों इसको जुमले फेलिया क्यों कहते हैं, इस्मिया क्यों नहीं कहते, हालांकि इसमें भी मसनद है मसनद इलाही है, इस इन्हें फेल से शुरू हो रहा, कोई काम से शुरू हो रहा, फेल से शुरू हो रहा है, अब वो फेल कौन कर रहा है वो, अब यहाँ इसको मुब्तदा बोलेंगे, नहीं बोलेंगे मुब्तदा, नहीं बोलेंगे, फिर इसकी एनालिसिस कैसे होगी, ये फेल है कामा फेल है तो उसका एक फाइल रहेगा, का एक फाइल रहेगा, अब यहाँ पर मुब्तदा नहीं रहेगा, ये फेल का करने वाला कौन है, लेकिन दो चीजें जरूरी हैं जो इस्मिया में भी है फेलिया में भी है, एक मसनद इलही है एक मसनद है, इसमें भी है मसनद इलही जैदुन है मसनद खामा है, लेकिन इसकी एनालिसिस में एक फेल है और उसका एक फाइल है। यहाँ तक बात क्लियर हुई, समझ में आ गया, जुमले इस्मिया जुमले फेलिया मुब्तदा खबर फेल फाइल मसनद इलाही मसनद मसनद इलाही मसनद, और क्या मसनद इलाही को क्या कहते हैं जुमले इस्मिया में, जुमले इस्मिया में मुब्तदा और जुमले इस्मिया और इसकी इसको मसनद इलाही बोलते हैं, इसको इस्म को, इस्म को, फिर उसके बारे में जो कहते हैं उसे क्या बोलते, मसनद बोलते खबर बोलते, बस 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 इतना समझ गया तो बहुत काफी है। चलिए दूसरी किस्म हो गई, तीसरी किस्म एक वो है जो वीक वर्ब से शुरू होता है, एक वीक वर्ब है वो काना और उसके कई सिस्टर्स हैं, इन्ना का जुमला काना का जुमला तो खत्म हो गया, अब काना के लिए क्या दो चीजों की जरूरत है, इन्ना काना को इस्म लगावा रहता है, इस्म से शुरू लगावा रहता है, नहीं पूछ रहा हूँ मैं, हाँ। क्या दो चीजों की जरूरत है, मसनद इलाही मसनद, वेरी गुड, मसनद इलाही मसनद, वही दो चीजें जुमले खबरिया चाहे इस्मिया हो फेलिया हो काना का हो इन्ना का हो उनकी कोई सिस्टर के साथ हो, तो इन सब में कामन मसनद और मसनद इलही है, इतनी बात सबके समझ में आ गई, तो काना को
फिर इस्म लगा हुआ रहे सो उसको मसनद बोलेंगे। वेरी गुड। काना का एक जुमला होता है वो काना जैदुन काइमा, काना जैदुन काइमा। चलिए फिर वही हमारे फरे आकाजीज के एनालिसिस की जाए, इसका क्या है, इसमें क्या क्या है, जल्दी जल्दी बताइए। है चले गए उन्होंने। सर वही दो चीजें होंगी क्योंकि ये खबरिया जुमला है तो वही होंगे मसनद इलाही एंड मसनद। मसनद इलाही क्या है, मसनद क्या है? मसनद इलाही जो है वो इसम होगा जैसे जैदुन, हाँ, और मसनद जो है वो कायमन बस कायमा। सिर्फ एराब तब्दील होंगे, काना का इस्म है इसलिए वो मसनद इलाही। दो चीजें किसी खबरिया जुमले में होना जरूरी है, और दूसरी क्वालिटी ये कि उसकी आप जांच भी कर सकते हैं कि जो आपको इंफॉर्मेशन मिल रहे हैं वो सही है या गलत है। तो काना में भी दो चीजों की जरूरत पड़ी। वो क्या दो चीजें हैं आमरीन? तो दो चीजें क्या जरूरी हैं जो किसी खबर या जुमले में होना चाहिए? मसनद इलेहे और मसनद, मसनद इलेहे इसम और मसनद जो है उसकी खबर। उसकी खबर है। अगर वो जुमला इस्मिया है तो मसनद इलेही को क्या बोलेंगे? मुब्तदा वेरी और गुड। उसकी खबर। के बारे में जो कहा जाता है जी आपने क्या कहा, मैंने नहीं सुना। मुब्तदा के बारे में जो कहा जाता है उसको क्या बोलेंगे? मुब्तदा के बारे में जो कहा जाता है वो उसकी खबर होती है। खबर होती है। चलिए जुमले फेलिया में जुमला फेलिया में भी मसनद इलेह है और मसनद होगा, लेकिन ये जुमला फेल से मसनद से शुरू होता है तो इसको फेलिया जुमला कहेंगे। या फिर जो है फेल से शुरू हो रहा है, फेल से जी इसीलिए उसको अब उसको उसको क्या कहेंगे? फेलिया जुमले फेलिया, जुमला जी, जुमले इस्मिया को जुमले इस्मिया क्यों कहेंगे? वेरी क्योंकि वो इसम से शुरू हो रहा है। गुड, वेरी गुड। इतनी सिंपल सी बात है, जुमले इस्मिया जुमले फेलिया दोनों खबरियां हैं, लेकिन चूंकि वो इसम से शुरू हो रहा है इसलिए जिस जुमले इस्मिया, वो फेल से शुरू हो रहा है इसलिए जुमले फेलिया। जी एनालिसिस में फर्क है, जब इसम से शुरू हो रहा है तो इसम का क्या नाम है? मुब्तदा वेरी गुड। और उसके बारे में जो कहा जा रहा है वो उसकी खबर है। मसनद जुमले फेलिया के एनालिसिस का क्या तरीका है? जुमला फेलिया इसमें भी इसकी इब्तिदा फेल से होती है और इस ये फेलिया जुमला है और ये मसनद और मसनद इलेह आते हैं, इसम और खबर दोनों होती है। एनालिसिस पूछ, उसकी एनालिसिस उसमें भी मुब्तदा और खबर है? नहीं उसमें मुब्तदा नहीं है, उसमें नहीं है। सिर्फ इसम और इसकी खबर है, एनालिसिस क्या बोलेंगे? तो उसमें मसनद इलेह है और मसनद है लेकिन उसमें और उसकी इब्तिदा फेल से होती है, इसमें इसमें मुब्तदा नहीं होता है, इसम शुरू नहीं होता है, इसम से शुरू। एनालिसिस कैसे करेंगे? आ इसकी मसनद इलाही को क्या कहेंगे? मसनद इलेह जो है वो इसम है और मसनद खबर है। उसको एनालिसिस में क्या कहेंगे? मसनद इलाही को क्या कह रहे हैं? मसनद इलेही जो एनालिसिस में इसम होगा, नहीं फाइल होगा, सॉरी फाइल ये होगा। क्या हो गया? जी फाइल होगा। जी जी अब वो जो भी काम कर रहा है वो मसनद है, वो फेल होगा। जी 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 तीसरा जुमला हम क्या किए हो कोई ये है, सॉरी और कौन है? इसमें पर सदफ हुसैन फिर एक बार बोलो यहां से, तुम तर पीछे हो जा। हाँ तीसरे किस्म की क्या जुमला है, उसकी पूरी बात करो खबरिया की। सर काना के जुमले की वो आपको मालूम तीसरा क्या है, मैं मुझे नहीं मालूम। जी,
काना का जो होगा इसमें भी इसका इसम होगा और इसकी खबर होगी, तो जो इसका क्या दो चीजें इसम जरूरी है सदर काना के होगा, लिए? इसमें भी मसनद अलै और मसनद का होना जरूरी है। ये तब उसके बाद इसको हम क्या कहेंगे, जो मसनद इलाही है उसका नाम क्या है? वेरी वो काना का इसम होगा। गुड, ऐसी बात करना, काना का इस्म होगा और जो मसनद है वो क्या है? वो काना की खबर होगी। वो काना की खबर होगी। तो एक बात आप समझे कि कोई खबर या जुमले के लिए दो चीजें, एक वो चीज जिसके बारे में खबर दी जा रही है, दो चीजें, इनके नाम अच्छी तरह से याद रख लेना। जिसके बारे में खबर दी जा रही है उसको क्या कहते हैं? सदफ कंप्लीट कंटिन्यू। जिसकी खबर दी जा रही है उसे मसनद अलै कहते हैं, हाँ, और जिस जो खबर दी जा रही है उसको वो मस होता है। मसनद होता है। अब इसको भी क्या बोलेंगे हम, जुमले इस्मिया बोलेंगे नहीं, इसे काना का जुमला बोलेंगे। काने का, और फिर ये पूरा जो है कौन सा है, कौन सा जुमले में आ रहा है ये? अरे खबरिया जुमले में आ रहे हैं, खबरिया जुमले की कितनी किस्में हैं? इसकी चार किस्में हैं, क्यों हैं चार किस्में? क्योंकि एक इस कहीं हम इसम से खबर देते हैं, कहीं वेरी देते गुड, कभी हैं, फेल से और खबर देते हैं, कभी जो फिर इन्ना का जुमला होता है तो उसकी खबर होती है, और कर लिए काना। वो तो बोलो ना, इन्ना में कहाँ जा रहे हैं, जो जी कर जी लिए वो तो बोलो। तीसरा काना, सॉरी जी, काना के जाके कर जरिए, लिए वो बोलिए ना अभी तो। इसम के जरिए से दी जाती है, फेल के जरिए दी जाती है, और काना इसम की खबर दी जाती है, फिर काना बस के जुमला कहा बोलते हैं। ना, इसम बोलेंगे इसको और फिर इसको मुब्तदा बोलेंगे, फाइल से मुब्तदा नहीं बोलेंगे यहाँ पे, काना बोलेंगे। का इसम बोलेंगे, क्यों फाइल क्यों नहीं बोलेंगे? क्योंकि फाइल फेल के करने का वाले को कहते हैं। तो ये काना है ना फेल, नहीं सर, वो फेलिया है जुमले में होगा। ये फिर काना क्या है, फेल नहीं है? काना जो है वो दूसरा फेल है, क्या कहते हैं, वीक वर्ब, फेल वीक, है नाकिस, नाकिस, नाकिस। नाकिस का फाइल नहीं होता, नाकिस का फाइल नहीं होता। ठीक है, चलिए आखिरी जो किस्म है वो फिर एक बार दानिश की तरफ लौटते हैं, वो क्या है? इन्ना का जुमला, चलिए, इन्ना क्या है? इन्ना मुशब्बा बिल फेल, मुशब्बा बिल फेल के क्या मायने हैं, ये भी वीक वर्ब होता है। इसके माने क्या है? मुशब्बा मुशब्बा बिल फेल मतलब ये नाकिस, जैसे आप कहना चाह रहे हैं, फेल की नाकिस, तरह का होता है। नाकिस काना है, नाकिस काना है। मुशब्बा बिल फेल को अगर मैं ट्रांसलेट करूंगा तो बनेगा फेल की शब्बा तरह, के क्योंकि माने क्या है? शबाहत होती है, शब्बा, मुशब्बा शबाहत वाला। शबाहत वाला, शुबाहत नहीं, शबाहत वाला ना, यानी जी जी दो जैसे ट्विंस होते हैं जी बिल्कुल, उनमें एक ही शबाहत होती है आमतौर पे, थोड़ा बहुत फर्क होता है लेकिन बातें इतने एग्जैक्ट होते हैं कि सिर्फ वो माँ बाप के करीबी लोग ही पहचानते हैं। तो ऐसे फेल को मुशब्बा बिल फेल कहते हैं, मुशब्बा बिल फेल कहते हैं। इसमें क्या दो चीजें जरूरी हैं, खबर या अगर है ये तो? जुमला इन्ना का है तो इसमें फिर वही इसम और खबर होंगे, मसनद और मसनदिले। मसनदिले इसम है और जो उसकी खबर है वो मसनद होगी। मसनद होगी। चलिए इसी को, ये जुमले को इन्ना में तब्दील करिए, काना जैदुन कायम या कायमन, इन्ना जैदन कायमुन, जरा सुकून से अच्छा बोलिए, मेरे को कम सुनाई देता। इन्ना जैदा कायमुन, चलिए यहाँ क्या करें आप, जैद जैद को जैद को मैंने यहाँ पे फतह के साथ बोला मंसूब, जैदा या जैदन। हम्म, और जो उसकी खबर है वो मरफू हो गई। कायमन, ठीक है, जी अब यहाँ पर भी अब आपके हर, मैं समझता हूँ
व्यक्ति को हर एक क्लास में जो मौजूद है। बस खैर बहुत एडवांस है, उनको सब समझ में आ गया। लेकिन बिल्कुल ऐसे लोग जो जुमला इस्मिया क्या है, फेलिया क्या है, काना क्या है, ना क्या है, वो सारी रोज सुन के कानों के ऊपर से बात चले जाती थी, उनके लिए ये इसके बाद जब इंशाइया समझाऊंगा तो मेरी दानिश में अगर कोई थोड़ी बहुत भी समझ बूझ रखता है तो सारी जिंदगी मेरी बात को नहीं भूलेगा इंशाल्लाह। चलिए इसका एक बार रिवीजन करेंगे। ताम जो जुमला ताम है उसके कितने किस्में हैं, रेशमा जुमला ताम की कितने किस्में हैं? जी सलाम वालेकुम, इंशा खबरिया और इंशाइया। बस बहुत अच्छा, ऐसा मुंह खोला करो, मुंह खोला करो। खबरिया की कितने किस्में हैं? खबरिया की है कितनी किस्में? चार किस्में हैं। चार किस्में हैं, बहुत अच्छा, ऐसा सीखो, बोलो चार किस्में कौन कौन सी हैं? पहले जुमला इस्मिया है और फिर जुमला फेलिया है और फिर काना का जुमला है, काना इन्ना, और फोर्थ वाला है जो मुझे नहीं पता। काना इन्ना कहाँ गया, ये एक जगह थोड़ी है कहीं। फोर्थ वाला है आपके सामने लिखा है, स्क्रीन दिखता आपको, दिख रहा है? जी जी जी, फोर्थ वाला यहाँ लिखा हुआ है, क्या है वो फोर्थ वाला? इन्ना, इन्ना कितने किस्में हुई? फोर किस्में, चार किस्में। क्या क्या है फिर बोलिए। जुमला इस्मिया, जुमला फेलिया, फिर काना इन्ना और फिर इन्ना इन्ना काना इन्ना काना इन्ना काय को बोल रहे हैं? काना हो गया, अलग किस्म हो गई। अच्छा काना अलग किस्म है, ओके ओके, सॉरी, खाली काना और फिर इन्ना, इन्ना हो गया। इन सब जुमलों के लिए दो चीजें अहम है, वो दो हुए तो ही खबरिया होती, नहीं तो नहीं होती। वो दो चीजें क्या है? मसनद इलाही और मसनद। मसनद इलाही किसे कहते हैं? मसनद इलाही जो है वो है वेरिफिकेशन, वेरीफाई वेदर इंफॉर्मेशन इज राइट और रॉन्ग, उसको उसको मसनद, वो तो वजह है। मसनद इलाही कैसे कहते हैं? बोलो बोलो, घबराने की कोई बात नहीं है। जो फेल से शुरू हो रहा है उसको मसना दिलाई नहीं, मसना दिलाई। अस्मा वही कौन है, अस्मा नहीं, क्या नाम है, रेशमा जी खामोश रहती है। अब किसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ? मेरे बारे में। हाँ, क्या क्या बोल रहा हूँ इसम, मैं आपको क्या बोल रहा हूँ, क्या बात कर, क्या इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ पूरी क्लास को आपके बारे में? हमेशा खामोश रहती है। खामोश रहती है तो इज इट वर्ब और एडजेक्टिव? कुछ भी नहीं, अब इसको क्या बोलेंगे आप, आपके आपका नाम पहले लिया हमें तो उसको क्या बोलेंगे? इसम, इसम बोलेंगे। और क्या बोलेंगे? और उसकी खबर, अभी खबर में काई को जा रहे हैं, और क्या बोलेंगे आप इसम भी हैं और क्या हैं, आपके बारे में खबर दे रहा हूँ तो क्या बोलेंगे आपको? मसनद, मालूम है अभी बोले मसनद इलाही, मसनद, अच्छा मसनद इलाही, मसनद इलाही बोलेंगे। और फिर चूंकि आपके नाम, आपके नाम से शुरू हो रहा है तो ऐसे जुमले को क्या बोलेंगे आप? मेरे नाम से शुरू हो रहा तो इसमें जुमला, इसमिया बोलेंगे। और पहले आपके नाम को क्या बोलेंगे आप? इसम। और क्या बोलेंगे? मसनद इले, मसनद। और क्या बोलेंगे? मसनद। हाँ, और क्या बोलेंगे, तीसरी बार भी बोलिए। मसनद इलेही, दो तो कितनी बार रिपीट हो गए, मसनद इलेही बोलती है, तीसरी बात पूछ रहा हूँ। तीसरी बात मीम से शुरू होती हो, मीम से, आपके नाम से इब्तिदा हो रही है जुमले की, मुब्तदा,
हाँ मुश्किल से हल्के अंदर से निकालना पड़ रहा है। सॉरी सॉरी मगर बोले तो सही। गिव ए वेरी बिग अप्लॉज फॉर रेशमा। मैं रेशमा से भी कुछ ना कुछ निकलवा के छोड़ दिया अल्हम्दुलिल्लाह। अब चाहे दुनिया कुछ भी हो जाए मैं तो अपनी जगह कामयाब हो गया। चलिए ये खबरिया जुमले की चार किस्म है और उसके बाद हम इसको देखें। अब एक काम मैं आपसे अभी इंशाइया को टच नहीं कर रहा हूँ, पहले इसको अच्छी तरह से, मगर वो काम अभी आपको दिया तो आप नहीं कर सकते। उसके बाद एक ऐसा काम बताऊंगा आपको, आप थोड़ा सा वक्त उस पर सर्व करेंगे तो जिंदगी भर मेरा ये दावा है कि आप एनालिसिस भूल जाएंगे। अभी एक और मेरा वादा था कि बहुत से लोगों को काना और इंदा के जुमले का डिफरेंस क्या है, कहाँ काना इस्तेमाल करना कहाँ इन्ना का इस्तेमाल करना, ये बताने वाला था मैं, लेकिन टाइम बस नहीं हुआ। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन काना एंड इन्ना, इन द यूज ऑफ काना एंड इन्ना, दोनों में क्या फर्क होगा वो हम बाद में करेंगे। लेकिन इसका एक बार अच्छी तरह से रिविजन कर लीजिए, वो रिवीजन ये केस की सरफी तहलील कैसे होगी और फिर जुमला मुफीद की कितनी किस्में हैं या ताम की कितनी किस्में हैं, दूसरी किस्म आप नहीं करें पहली किस्म आप करें कौन सी है वो अफसर, पहली किस्म जो आप करें कौन सा जुमला है, खबरिया। खबरिया की कितने किस्म के खबरिया होते हैं, चार, कौन से जल्दी बोलो, इस्मिया और फेलिया और काना और इन्ना। चलिए इनमें कौन सी दो चीजें जरूरी हैं, उसके बगैर खबरिया कहलाता नहीं हो जुमला, ये मसनद इलै और मसनद। वेरी गुड। और अगर जुमले इस्मिया को इस्मिया क्यों कहते हैं, क्योंकि उसमें से शुरू होता है। जुमले फेलिया को फेलिया क्यों कहते हैं, उनके फेल से शुरू होता है। काना का जुमला काना का इस्म क्यों कहते हैं, क्योंकि वो काना से शुरू होता है, काना से शुरू होता। फिर इन्ना के जुमले को इन्ना का जुमला क्यों कहते हैं, क्योंकि इन्ना से शुरू होता। तो सबके अंदर कौन सी दो चीजें हैं, मैं मसनद इलै और मसनद, मसनद इलै और मसनद, यहाँ तक मुझे समझ में आ रहा है कि तुम्हारी समझ में आ गया, सही समझ में आ रहा है मुझे जी, मुझे सही समझ में आ रहा है जी, मुझे समझ में आ रहा है कि तुम्हारी समझ में आ गया जो अब तक नहीं समझ में आ रहा था। चलिए ये खामोश बैठने वालों के तीन चार हाथ उठे हुए हैं, एक एक से मेरे पास टाइम ही नहीं है, एक ही मिनट है। दानिश का हाथ क्या सिर्फ पढ़ने के लिए कुछ है या कुछ और है? सर मैंने ये पूछना था इन्ना और काना का जो आप फर्क बताने वाले थे वो बहुत टाइम लेगा या छोटा थोड़ा टाइम लेगा, थोड़ा टाइम लेगा, ज्यादा तो नहीं लगेगा, दो ही तो एक एक मिनट की बात होती है, लेकिन ऐसा जल्दी में समझ भी नहीं आता। अब ये ईशा की जमात 8:30 बजे उसको नहीं छोड़ना चाहते हम लोग, तो उसके लिए जल्दी कर रहे हैं, तो 5 मिनट या बच्चों असल में 20 पे खत्म करना। जब नजीबा को क्या पूछना है जो आप सब नेक्स्ट क्लास में दूंगा, एक सेकंड बोलना है तो बोलो जल्दी। नजीबा उनको अनम्यूट करने को 2 घंटे लगते। सर इतनी देर मैं बोल दूं कुछ? वालेकुम सर। सर प्लीज कल मैं और गुड़िया नहीं अटेंड कर सकेंगे सुबह की क्लास, तो आई एम सो सॉरी। हम लोग न्यूयॉर्क आए हुए थे। अच्छा करे पोस्ट तो करेंगे या मैं कर लूं? हाँ पोस्ट तो मैं कर दूंगी, लेकिन सर फिर क्लास में सिर्फ फातिमा रशदा और मुमताज रह जाएंगे। क्यों रह जाएंगे, आयशा भी आएगी, अजहती और बहुत से आएंगे। ठीक है सर मैं पोस्ट में कर दूंगी। थैंक यू सर। बस खत्म। ओके
ओके वाकर दावान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन रब्बना तक़बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। या अल्लाह जो कुछ पढ़ा सुना है उसे कबूल फरमाइए।